जंगल में शेरों का एक झुंड था। उनमें एक शेर बहुत कमजोर था। बाकी उसका मजाक उड़ाते थे, कहते थे तू कभी राजा नहीं बन सकता। एक दिन उसने ठान लिया, खुद को बदलना है। वो अकेले मेहनत करने लगा। कुछ समय बाद वो पतला शेर अब ताकतवर बन चुका था। इसी बीच उसका पुराना झुंड शिकारियों के जाल में फंस गया। तभी वही शेर आया और अकेले ही सब शिकारियों को हरा दिया। उसने सबको बचाया और आज वही जंगल का राजा बन चुका है। क्या आपने अब तक लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया?